السلام علیکم اله لرم چې روغ جوړ بیاست خوشحاله بیاست د نوې ویډیو که سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم دا ټیم خاص دا تاسو وینئ خالوجان کوم ګلی چې د خالوجان سټریټ دلته ولاړ یم او دا بله خوا در ښکاره کوم داسې تاسو چې راسئ د زاړه بازار د خوا څخه خالوجان کوم ګلی چې راځي د هغه ګلی ده نو دلته راغلی یم نن تاسو دپاره کم چې د سلایي مشینانو په حواله او نور داسې مشینان ورسره دي د دې ویډیو په حواله نو نن راغلی یم دا تاسو دا ټیم وینئ دا د حاجي ولی محمد اینډ سنس دا د خاص په خالوجان ګلی کې دی بند روډ باندې دوی سره ډېر ښایسته کوم مشینان چې دي سلایي مشینان د کور دپاره د درزیان دپاره او نور داسې مشینان ورسره دي وربسو روغبړ به ورسره وکړو سلام دعا وکړو او تاسو ته به د دې دوکان اپډیټ درکړو چې دوی سره څرنګه مشینان ورسره دا دی موږ رالو دا دوکان له تاسو کتلی سئ کوم سلایي مشینان دي د کومې کمپنۍ د تاسو سلایي مشین غواړئ هغه دلې چې دوی سره شته تاسو د دې دوکان وزیټ وکړئ لوکیشن چې دوی د باندې ما منشن کړي او په سکرین باندې چې دوی نمبر را روان دی دوی سره هر رنګه مشینان شته که د کور سلایي دپاره یي که د درزیان دپاره یي هر رنګه مشینان دوی سره دا دی دا ټیم تاسو وینئ کوم چې دغه مشینان دي د درزیان زیاتره استعمالوي دا وګورئ دا ګرده زه تاسو در ښکاره کوم هر په دې کې هر ماډل تاسو غواړئ تاسو خالي د ماډل د ورته ووایاست هغه ماډل به تاسو له راغواړي او دوی سره په دا چې دی صرف او صرف دوی چې دی په ډسپلی باندې دا مشینان لګولي دي نور د دوی خپل غټ ګدام دی شاته په ګدام کې چې دی دوی سره هر ماډل هر مشین چې دی پروت نو مالک دلې موجوده دی د سره به روغبړ وکړو سلام دعا وکړو او د څه به تفصیلات تاسو ته آګاه کړو چې دوی سره څرنګه مشینان شته او دوی د مشینانو کم کار کوي دا به تاسو ته د مالک سره وګایږو نن انټرویو چې دی هغه به زموږ په اردو کې انشاءالله تاسو ته به په ښه مناسب ریټ باندې په دا دوکان کې سلایي مشینان میلاویږي تاسو د دې دوکان وزیټ وکړئ لوکیشن منشن دی او په سکرین باندې نمبر را روان زو مالک سره به څو خبرې وکړو مالک تلې ولاړ دی روغبړ به ورسره وکړو السلام علیکم वालेकुम सलाम क्या हाल है हाजी साहब खैरियत है हाजी साहब पहले हमारे व्यूअर्स को अपना नाम बताएं अस्सलाम वालेकुम भाइयों मेरा नाम है गुलाम मोहम्मद या हाजी वली मोहम्मद के नाम से मेरी दुकान है खालूजान गली में ये बहुत पुरानी दुकान है तकरीबन आपकी इस दुकान को कितना अरसा हो गया क्या 50 साल हो गए 50 साल 50 मतलब पश्तो में मैं एक दफ़ा अपने व्यूअर्स को बताता हूँ 50 काल जोरदार दुकान दी यकीनन तास बे पेज़नई दा टेम हाजी गुलाम च दी ما سره ولاړ دی هر سړی به په سکرین باندې حاجي غلام وپېژندي کوم زموږ د لیرې ویورز چې دی موږ ګوري نو هغو دپاره دا اطلاع ده یہ دکان تقریباً 50 سال سے بھی میرے خیال سے پرانی دکان ہوگی حاجی صاحب آپ کے پاس کس طرح کی مشینیں ہیں मेरे तकरीबन हर किस्म की सिलाई है जी जी हाँ काज वाली है बटन वाली मशीन है ये काज वाली है सिलाई वाली है और आम सिलाई वाली है जिग जैग है जो भी चाहिए मेरे पास आपको अवेलेबल होगी अच्छा जी और हाजी साहब घर की ज़रूरत की जो मशीनें हैं वो आपके पास कौन कौन सी और किस कंपनी की हैं मेरे पास तकरीबन हर कंपनी की हैं मेरे पास नेशनल है हया है सर्विस है गुलाम है ट्रैक्टर के हर मॉडल आपको मिलेंगे और बाज़ार से बारायत है इंशाल्लाह अच्छा हाजी साहब अगर कोई ऐसी मशीन हो कि हमारे व्यूअर्स आपको या फ़ोन पे या व्हाट्सएप पे बताएं इस तरह की मशीन हमें चाहिए तो आप उनको वो मशीन दिला सकते हैं जी जिस तरह की भी मशीन हो हम आपको व्हाट्सएप पे देंगे भी देंगे व्हाट्सएप पर जो है नंबर जो है स्क्रीन पे आ रहा है आप भाई से हाजी साहब से रब्ता कर सकते हैं हाजी साहब और आपके पास कौन कौन सी मशीनें मेरे पास ये है सिलाई मशीनें हैं ये मशीनों की सिलाई शुरू करते हैं ये किस चीज़ ये सर्वर मोटर है सिलाई मशीनों में आजकल इस्तेमाल हो रही है ये मतलब किस चीज़ के लिए ये सिद्ध मशीन में भी होता है घर की मशीन में कढ़ाई वाली मशीन में ये आजकल सर्वो मोटरें आई हुई हैं ये इस्त्री है हैवी इस्त्री है ये ज़्यादातर इस्तेमाल होते हैं ये इसको इस्त्री को बोलते हैं कि ये पानी भी डालते हैं और ये प्रेशर के साथ चलती है ये दर्दी लोग आजकल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं जी तो आप देख सकते हैं ये इसके साथ कैन है और ये इस्त्री है ठीक है ये जो है ऐसे शावर इस्त्री है
जो ये मैं इस टाइम कहीं और नहीं, मेरे वीडियो बनाने का ये मकसद है कि मैं आपको दिखाता हूँ पशीन में हर चीज़ है, हमारे बाज़ार शहर में हर चीज़ मिलती है और बाकी इलाकों से काफ़ी सस्ती। जी अच्छा। हाँ जी, ये आम घर के लिए सिलाई मशीन है, इस्त्री है जी। ये बैक क्लोजर है, बोरी सिलाई मशीन मिल्स के लिए जी। अच्छा अच्छा अच्छा, मिल्सों के लिए ये भी है, ये बैटरी वाली है, ये आजकल नहीं है, ये बैटरी वाली, इसमें बैटरी यूज़ होती है। अच्छा ज़बरदस्त। हाँ, पहले जो आती थी सिलाई मशीन है, ये आप देख सकते हैं, ये बोरी की सिलाई के लिए जो है ये इसको ये देखें, ये इसमें लगती है, ये बगैर बिजली के साथ। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। आजी साहब इनके प्राइस, ये प्राइस जो है 18,000 पे है, ये 18 की, ये 19,000 पे की है, 19,000, ये 12,000 की है, ये वाली 4,000 की है, ये 4,000 की है, ये 12,000 की है, ये 10,000 की है, 10,000 की। हाँ, बाजार से आपको बारात मिलेंगे। नो दा तासु इल्दल ऐसे कम चे ज़मुर दा दुकान दी पदी की आर रंगा मशीनां च दी दा गोनी कम सिलाई की कम दगा की दा गर दूर सरा दी। नो तासु द दे दुकान विजिट वकी इंशाल्लाह तासु रबा देर द वीडियो बतावसु दुम तासु र गुंजाइश की जी। अच्छा, ये कैंचियाँ हैं घर के लिए हैं, ये मोटरें यहाँ, ये आजकल इंची टेप चला है खासकर दर्जियों के लिए, ये इसका ये है हाँ, ये दा इंच टेप दा तासु वरे दा मखबरातली अगर द स्टिल दगा या दगूर सरा वस खपल बकायदा शाइस्ता इंच टेप थी। नो दा तासु त चीर मिलावी रे दा तासु त आज गुलाम कम पखालजान गली के दुकान दी दादा तो दौरे मिलावी रे। मोटरों के हवाले से बात करते हैं, घरों के लिए, घर के लिए मोटर है, ट्रैक्टर वाली बहुत अच्छी मोटर है, उसमें ये 2100 2200 2300 2400 2500 में आपको अच्छी मोटर मिल अच्छी मोटर में जी। और कैंचियाँ आपके पास किस तरह के ये है सिलाई मशीन, ये कैंचियाँ, ये चाइना की अच्छी कैंचियाँ हैं, ज़बरदस्त। और आजी साहब यहाँ पे हमारे व्यूअर्स के लिए एक चीज़ और आपसे पूछूंगा कि आप सिर्फ नई मशीनें बेचते हैं ये या मशीनों का काम भी करते हैं? सिलाई मशीनों का मरम्मत का काम भी करते हैं जी, मरम्मत का काम भी। जी। यहीं पे पीछे जो है इनका बड़ा सेटअप है। पीछे जो है कारीगर जो है वो लगे होते हैं, अपनी मशीनें बनाते हैं और तसल्ली बख्श काम किया जाता है गारंटी के साथ। दाऊद अनन हज़मा मुंतखब कम दुकान च दी तासु द मशीन कम पाठ पुर्जी तासु पकायर, कम पाठ पुर्जा तासु पकायर होलसेल रेट बांधी च दी तासु त मिलावी रे। तासु द दे दुकान विजिट वकई और आखिर के आजी साहब से वो पुछताना को आजी साहब अगर हमारे वीडियो के तवस्सुद आपसे रब्ता होता है, कोई आता है तो उनके साथ क्या डिस्काउंट किया जाए? उसके साथ मशीनों में तक 1000 रुपये उसके साथ पर मशीन मतलब जो भी खरीदेंगे उसमें 1000 रुपये गुंजाइश। जी तासु विजिट वकई रासी लोकेशन च दी मेंशन दी और पर स्क्रीन बांधे नंबर रवान दी तासु रब्ता वकई और ददा पैकेज से फ़ायदा वाकई यकीनन दाज़मा मुंतखब दुकान दी च द सिलाई मशीनानो कम कारच कीजिए, अगर तसल्ली बख्श कीजिए और कम च दलता तासु त दे मोटरान द मशीन द कोर द पारा मोटरान मिलावीजी आरी कंपनी मोटर च तासु वाड़ी अगर कंपनी मोटर तासु त मिलावीजी सिलाई मशीनान और मेन तासु त यो बल शई दरकार को दा बाला द सिलाई मशीन कम कवरान दी डुबियान दी तासु वगोरे सुंगा शाइस्ता डुबियान नो बदी की मशीन प्रूति कोर द कमरा क्यों सुमरा शाइस्ता खान की नो रासी विजिट वकी इंशाल्लाह तासु र बपरा गुंजाइश कीजिए। नो दा वदन ज़मा वीडियो यकीनन तासु बखरसा हुई कज़मा वीडियो तासु खरसा है दज़मा वीडियो लाइक की शेयर की कमेंट्स पर वकी और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों को शेयर की चीज़मुश दा वीडियो द डीरू इलाकों पर वरसी कम खलक चीज़मुश पर वीडियो बांधे पदा दुकान बांधे न दी खबर आगा बुम पदा दुकान बांधे खबर से माता राखी इजाज़त यौ जहान मनना अल्लाह में खुशहाल लारा, अल्लाह में आबाद लारा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।